नमस्ते, आज मैं आपको बताऊंगा कैसे हूवर मेनू में ठंडे पानी से धोने को सक्षम कर सकते हैं। तो पहले चरण में उस कार्यक्रम का चयन करें जिसे आप चाहते हैं। आप इको मोड में तापमान को प्रबंधित नहीं कर सकते। फिर बाईं ओर तापमान बटन पर क्लिक करें और डैश डैश सेट करें। इसका मतलब है कि हीटिंग बंद है और आप ठंडे पानी में धोने का चक्र करेंगे। बस इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। हमें एक लाइक या टिप्पणी छोड़ें और अलविदा।